दोस्तों, कई बार हम सबने देखा होगा कि जंगली जानवर कितने खतरनाक होते हैं, लेकिन ये वीडियो देखकर आपका नजरिया ही बदल जाएगा। एक इंसान नदी में डूबने का बहाना कर लेता है और जब उस इंसान को जंगली हाथियों का झुंड आते दिखता है, फिर वो इंसान हाथियों को देखकर जोर जोर से हेल्प हेल्प चिल्लाने लगता है और उनमें से एक हाथी ये नजारा देखकर पानी में दौड़ पड़ता है उस इंसान को बचाने के लिए। लेकिन वो इंसान हाथी को देखकर डरने लगता है और बाहर की ओर निकलने की कोशिश करने लगता है। हाथी और तेज उस इंसान की तरफ दौड़ता है। जब भी किनारे पर पहुंचकर वो दोनों एक दूसरे के साथ खेलने लगते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।